ऐसे। जब आप ऊपर के थंब पे करेंगे तो जुकाम में फायदा होगा, बीच के पार्ट पे करेंगे तो गले में दर्द, गला पकना, इसमें फायदा होगा। एंड नीचे के पार्ट में करेंगे तो चेस्ट कंजंक्शन, कफ, वो धीरे धीरे करके जो कफ जो जमा हुआ है आपकी चेस्ट में वो मेल्ट होके निकलना शुरू हो जाएगा। इस स्टिक और आपके हाथ के बीच का डिफरेंस 1 इंच का रहना चाहिए। जितनी हीट आपसे टॉलरेट हो आप सिर्फ उतना ही इसे करेंगे, उससे ज्यादा नहीं करेंगे।